सभी को मेरा नमस्कार। हमारी आज की कहानी का शीर्षक है और खर्राटे रुक गए। लेखक हैं शीतल पॉल, चित्रकार हैं निखिल खत्री। इसका प्रकाशन किया है प्रथम बुक ने। खर्र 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 खर्र। ओहो, कौन सो रहा है इस कमरे के अंदर? पेड़ पर बैठी चिड़िया ने पूछा कि खरखर कौन कर रहा है? कौन भर रहा है इतनी जोर से खर्राटे? गिलहरी ने भी खिड़की से झांकते हुए पूछा, कौन है? तितलियों ने भी खिड़की के अंदर झांकने की पूरी कोशिश की कि खर्राटे कौन ले रहा है। सभी कान बंद करके बैठ गए क्योंकि आवाजें बहुत तेज थी। मेंढक ने खिड़की के पास फुदकने की कोशिश की। वह भी जानना चाहता था कि अंदर कौन सो रहा है। इतनी जोर जोर से खर्राटे कौन ले रहा है? बंदर बोला, मैं पता कर सकता हूँ कि अंदर कौन सो रहा है। वाह, तो जाओ और पता करो कि अंदर कौन सो रहा है। जोर लगा के हैसा। बंदर ने अपनी पूंछ संभाली और पूरी जान लगा के दरवाजे की कुंडी खोल दी कुंडी और अंदर बंदर धड़ाम से गिरा। किताबों के ढेर के नीचे बंदर दब गया। खर्राटों की आवाज अभी भी आ रही थी। वाह, किताबें, मोटी किताब, पतली किताब, नई किताब, पुरानी किताब, कैसी कैसी किताब। पर यह सब क्यों है? ये सब क्यों है? सोती किताब। कोई नहीं पढ़ रहा था इन किताबों को, इसलिए ये सो गई और जोर जोर से खर्राटे भरने लगी। मैं भी किताब पढ़ूंगी, गिलहरी ने कहा, क्योंकि मुझे भी किताबों को पढ़ना है। मैं भी किताब पढ़ूंगा। प्यारे मेंढक ने भी कहा, मैं भी किताब पढ़ूंगी। प्यारी सी तितली ने भी कहा, मैं भी किताब पढ़ूंगी। चिड़िया ने भी कहा। जैसे वे किताब को पढ़ने लगे वैसे वैसे किताब जागने लगी और खर्राटे रुक गए। मुझे ये वाली किताब पढ़ने को दो। बंदर ने खाना पकाने के बारे में किताब उठा ली और आराम से पढ़ने बैठ गया। अरे ये क्या? ये तो सो गया बंदर जी।